राजेश लीजिए, बात कर लीजिए ना बुआ से। हाँ आवाज़ ही कर रहा है। हाँ पूछिए ना, क्या क्या प्रॉब्लम है। बोले थे सर आवाज़ करता है। आवाज़ करता है। हाँ आवाज़ करता है। हाँ लीजिए, बात कीजिए ना। यही आवाज़ ना सर। हाँ वही आवाज़ करता है। ठीक है सर।